हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों आपके स्टेज सेकंड एग्जामिनेशन के लिए एडमिट कार्ड आ चुके हैं। टाइपिंग टेस्ट के लिए, कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट के लिए ध्यान से सुन लीजिए। एडमिट कार्ड आज की डेट पे अपलोड कर दिए गए हैं साइट पे, आप सभी लोग देख सकते हैं। कैसे देखिए, उसको देखने के लिए आप इस पूरी वीडियो को एंड तक देखिएगा। आपके एडमिट कार्ड आज की डेट पे अपलोड कर दिए गए हैं साइट पे, ठीक है। कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट आपका मैंने बोला हुआ था कि ये अप्रैल में कंडक्ट हो जाएगा। अप्रैल में आपके टाइपिंग टेस्ट ग्रुप सी वालों के हो जाएंगे, ठीक है। अभी तक इसीलिए मैं कोई भी वीडियो नहीं दे रहा था, क्योंकि मैंने पहले ही बता रखा था। आप मेरे चैनल में चेक कर सकते हैं, ठीक है। जो भी जानकारी आपको मिलेगी वो एकदम 101% सही मिलेगी, ठीक है। कोई भी फेक न्यूज़ नहीं मिलती है। चलिए, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे न्यूज़ बिल्कुल अभी लेटेस्ट की अपडेट है। इसमें दिया गया है एडमिट कार्ड ऑफ स्टेज सेकंड एग्जामिनेशन स्टेनोग्राफर टेस्ट, ठीक है। स्टेनोग्राफर के लिए जिन लोगों ने अप्लाई किया होता उनका कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट होना है। किसके लिए? फॉर पोस्ट ऑफ पर्सनल असिस्टेंट के लिए, ठीक है। पर्सनल असिस्टेंट वालों के लिए टाइपिंग टेस्ट के लिए डेट आ चुकी है। और आपको डाउनलोड कैसे करना है, HTML आप देख रहे होंगे। जब आप ओपन करेंगे इलाहाबाद हाई कोर्ट की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर जाएंगे, लिस्ट ऑफ रिक्रूटमेंट में जाएंगे। वहाँ पर जब आप देखेंगे तो आपको ये लिस्ट दिख रही होगी। यहाँ से आपको HTML पे क्लिक करना है, ठीक है। HTML पे क्लिक करेंगे, आपको नोटिस यहाँ दिख जाएगी। नोटिस में आप देख पा रहे होंगे साफ साफ एडवर्टाइजमेंट नंबर भी दिया हुआ है और ये पूरी डिटेल दी है, ठीक है। एडमिट कार्ड यहाँ से आपको समझ पा रहे होंगे। एडमिट कार्ड ऑफ स्टेज सेकंड एग्जामिनेशन टाइपिंग स्टेनोग्राफर टेस्ट एंड कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट ऑफ पर्सनल असिस्टेंट के लिए, ठीक है। जिसका पोस्ट कोड था फर्स्ट, ओके। सभी लोग समझ रहे हैं ना, ठीक है। इसमें दिया उत्तर प्रदेश फास्ट ट्रैक एडिशनल कोड और ये ICT पोस्ट, क्लियर। चलिए, आप लोग समझ गए होंगे। और जो इसका रखा गया है वो शेड्यूल जो रखा गया है वो शेड्यूल आप देख पा रहे होंगे 12 अप्रैल और 13 अप्रैल को रखा गया है, ठीक है। चलिए, आपको डाउनलोड करने के लिए नीचे दी गई लिंक पे क्लिक करना होगा। नीचे दी गई लिंक पे देखिए, मैं ऑनलाइन इसीलिए दिखा रहा हूँ कि आप लोग अच्छे से कर लें, ठीक है। देखिए, ये नीचे आप आएंगे, ये ऑफिशियल पेज ओपन हो गया, ठीक है। यहाँ पर जब आप आएंगे नीचे तो यहाँ पर आपको ये ऑफिशियल पेज में लिंक दिखेगा, ठीक है। बड़ा सा, आपको कोई भी समस्या नहीं होने वाली। यहाँ से आराम से आप अपने मोबाइल से डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद आप कैफे से जाके निकलवा सकते हैं, ठीक है। तो जानकारी आपको एकदम राइट मिलेगी, 101% सही है। आप इसलिए मैं ऑनलाइन दिखा रहा हूँ, ठीक है। किसी को कोई फेक जानकारी नहीं है। बस कुछ उल्टे सीधे लोग हैं जो कि कमेंट करते रहते हैं, जो कि फेक चैनल वाले हैं, उल्टी सीधी कमेंट करते रहते हैं। तो उन पर मत आप जाइए। जो न्यूज़ मेरे से मिलेगी वो आपको एकदम 101% और एकदम टाइम से मिलेगी, ठीक है। अगर आप मेरे से नहीं जुड़े हैं तो नीचे बेल आइकन को प्रेस करके जुड़ जाएं। नीचे सब्सक्राइब की बटन होगी, उसको दबा लें। बगल में बेल आइकन बनी होगी, उसको दबा करके आप मेरे चैनल से जुड़ जाएं, जिससे आपको टाइमली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, ठीक है दोस्तों। यहाँ से आप इसको ओपन करेंगे, डाउनलोड एडमिट कार्ड, तो ये पेज आपका ओपन हो जाएगा। इस पेज में आपको यहाँ पर यूज़र ID डालनी है, ठीक है। यूज़र ID और नीचे डेट ऑफ बर्थ डालनी है, ठीक है। लॉगिन करना है, आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे, ठीक है दोस्तों। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। आपका दिन शुभ रहे।